नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आप सभी जानते हैं कि Redmi K30 स्मार्टफोन को लेकर बहुत दिनों से लीक्स डिटेल्स सामने आ रही थी। तो दोस्तों, आखिरकार कंपनी ने इस स्मार्टफोन की लगभग सभी स्पेसिफिकेशन को कंफर्म कर दिया है और यह स्मार्टफोन आने वाली 10 दिसंबर को लॉन्च कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बड़ी और अच्छे पावरफुल फीचर्स मिलेंगे और आपके लिए एक बड़ी और अच्छा फ्लैगशिप स्मार्टफोन हो सकता है। और दोस्तों, इस स्मार्टफोन का लुक और इसका डिजाइन भी Redmi के दूसरे स्मार्टफोन से बिल्कुल अलग होगा। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको इसी स्मार्टफोन की कंफर्म स्पेसिफिकेशन, इसके फीचर्स, इसकी लॉन्चिंग डेट और इसके प्राइस आदि के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, यदि आप इस स्मार्टफोन को खरीदने के बारे में सोच रहे हैं या आप एक बड़े और अच्छा फ्लैगशिप स्मार्टफोन खरीदना चाहते हैं तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा और लास्ट तक जरूर देखें। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर बात की जाए Redmi K30 स्मार्टफोन की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको बड़े और अच्छे फीचर्स मिलेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। और अगर दोस्तों बात की जाए स्मार्टफोन के लुक और इसके डिजाइन की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी ड्यूअल पंच होल नॉच डिस्प्ले देगी, जिसके अंदर आपको फ्रंट कैमरा के लिए ड्यूअल कटआउट देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, अगर बात की जाए इस स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी 6.67 इंच की फुल एचडी सुपर एमोलेड ड्यूअल पंच होल नॉच डिस्प्ले देगी, जो कि 1080 गुना 2400 पिक्सल के रेजोल्यूशन के साथ होगी और इसका एस्पेक्ट रेशियो 20:9 होगा। और इसके अंदर आपको दोस्तों इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी फुल साइज की बड़ी और अच्छी बड़ी डिस्प्ले देगी और इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर भी मिल जाता है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस स्मार्टफोन के वेरिएंट की। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन को कंपनी मार्केट में 6 GB और 8 GB रैम के साथ उतार सकती है, जिसके साथ आपको 64 GB और 128 GB का इंटरनल स्टोरेज मिलेगा। और इसके साथ ही दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको माइक्रो SD कार्ड का भी स्लॉट देखने को मिले। तो दोस्तों, मार्केट में इस स्मार्टफोन के आपको दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस स्मार्टफोन के कैमरा सेटअप के बारे में। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको इसके बैक पैनल के ऊपर क्वाड रियर कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, जिसमें आपको इसके बैक पैनल के ऊपर 64 मेगापिक्सल, 8 मेगापिक्सल, 5 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल का रियर कैमरा और 32 मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का ड्यूअल फ्रंट सेल्फी कैमरा देखने को मिलेगा। और इसके कैमरा के अंदर आपको दोस्तों सोनी के IMX686 का सेंसर देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही बड़ी और अच्छी पिक्चर्स कैप्चर करने में सक्षम है। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको रियर कैमरा तो बड़ी और अच्छा देखने को मिलेगा ही, लेकिन दोस्तों इसके साथ ही इसके अंदर आपको ड्यूअल फ्रंट सेल्फी कैमरा भी मिल जाएगा, जिससे आप बड़ी और अच्छी सेल्फी ले सकते हैं और वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों, कैमरा के मामले में यह स्मार्टफोन आपके लिए बढ़िया रहेगा। चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों, अगर बात की जाए स्मार्टफोन के प्रोसेसर की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी स्नैपड्रैगन का लेटेस्ट और पावरफुल चिपसेट देगी। दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको ओक्टा कोर प्रोसेसर के साथ स्नैपड्रैगन 765G का चिपसेट देखने को मिलेगा। यह मोबाइल एंड्रॉइड 10 ऑपरेटिंग सिस्टम के ऊपर लॉन्च किया जाएगा, जो कि MIUI 11 के ऊपर चलेगा। तो दोस्तों, इस स्मार्टफोन के अंदर आपको कंपनी बहुत ही पावरफुल और बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर देने वाली है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इसके अंदर आपको बड़ी और अच्छा पावरफुल प्रोसेसर मिल जाएगा, जिससे यह स्मार्टफोन आपको बड़ी और अच्छा गेमिंग परफॉर्मेंस देगा। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। दोस्तों, अगर बात की जाए इस स्मार्टफोन की बैटरी की, तो दोस्तों इस स्मार्टफोन की लीक्स डिटेल के मुताबिक इस मोबाइल के अंदर आपको 30 वाट के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट वाली 4500 mAh की पावरफुल बैटरी देखने को मिल सकती है। लेकिन दोस्तों, इस स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में अभी तक कंफर्म डिटेल सामने नहीं आई है। तो दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं इस स्मार्टफोन की कीमत के बारे में। दोस्तों, अगर बात की जाए इस स्मार्टफोन की कीमत की, तो दोस्तों आप सभी को पता होगा कि Redmi K20 मोबाइल को कंपनी ने इंडिया में लगभग 30,000 रुपए के आसपास लॉन्च किया था। लेकिन दोस्तों, Redmi K30 स्मार्टफोन भी आपको लगभग 30,000 रुपए तक की कीमत में ही देखने को मिल सकता है। बाकी दोस्तों, आपके अनुसार Redmi K30 स्मार्टफोन की कीमत कितनी होनी चाहिए, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।